आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको अपने चैनल अन्नम होम रेमेडी में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बाखैरियत होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपको आपके मसले से रिलेटेड वीडियो समझ में नहीं आ रही, मिल नहीं रही, तो आप सामने देखिए, ये प्लेलिस्ट आपकी आसानी के लिए बनाई गई है ताकि आप प्लेलिस्ट में जाकर उसमें अपनी जो प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड कोई भी वीडियो आसानी सर्च कर सकें। व्यूअर्स, नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए बहुत आसान होम रेमेडी लाई हूँ। बात करते हैं नज़ला ज़ुकाम की, जो बच्चे बड़ों और बूढ़ों तक ये असर दिखाने वाला ऐसा वायरस है जो सदियों के शुरू में पैदा होता है, और कुछ ऐसे अफराद होते हैं जो सर्दियाँ ख़त्म होने तक बहुत सारे अफराद इसका शिकार रहते हैं, और बिल आखिर उनके सर में, दिमाग में नज़ला ज़ुकाम खड़ा होकर उनके बालों को भी वाइट कर देता है और कीड़े की शक्ल में बहना शुरू हो जाता है। तो आज आपके साथ 2-3 रेमेडीज़ शेयर करूँगी, तो जिससे इंशाल्लाह आपका ये मसला हल हो जाएगा। ये खुद का आज़माया हुआ नुस्खा है, बहुत सारे लोगों ने भी इसको आज़माया है, तो वो ज़रूर आप देख लीजिए। इंग्रेडिएंट्स में आपको चाहिए कलवंजी। आप सामने देख सकते हैं, आपने कलवंजी लेनी है, इसको अच्छी तरह पीस लेना है। कलवंजी तो आपको पता है किसी भी जगह से बआसानी मिल जाएगी। आपने इसको लेकर बिल्कुल पीस लेना है और पाउडर की शक्ल में ले आना है। दूसरे नंबर पर चाहिए मस्टर्ड ऑयल। आप ज़ैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई और भी, लेकिन यहाँ मैं ले रही हूँ मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल। ये तो हर घर में अवेलेबल होता है। अब आपने करना क्या है, एक फ्राई पैन ले लें। फ्राई पैन में आपने आधा कप मस्टर्ड ऑयल डालना है, सरसों का तेल डालना है, और इसमें तकरीबन आपने 3 चम्मच कलवंजी के ऐड करने हैं। कलवंजी के पाउडर के आपने ऐड करने हैं। उसको अच्छी तरह आपने उसको जला लेना है ताकि उसका जो तेल है उसका अच्छी तरह रंग ब्लैक हो जाए। उसको हल्की आंच पे पकाते रहें। जब वो अच्छी तरह जल जाए तो आपने इसको छान लेना है। रुकिए, इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाई जाती हैं, तो वीडियोस को लाइक कर दीजिए। और इतने बड़े यूट्यूब में आप हमें कैसे सर्च करेंगे, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो फौरी हासिल कर सकें। छानने के बाद आपने उसको किस तरह इस्तेमाल करना है मैं आपको बताऊंगी। तो आपने ऑयल को अच्छी तरह जलाना है कि इसका रंग काला हो जाए। अब जलाने के बाद आपने छानने के बाद इसको रात को सोने से पहले आप एक ड्रॉपर ले लें। ड्रॉपर तो बआसानी मिल जाता है, ये भी आपको मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। तो आपने उस ड्रॉपर में इस ऑयल को डाल देना है, और उसके बाद आपने रात को सोने से पहले इसका एक कतरा अपने दाएं नाक में, नोज़ में आपने डालना है, ठीक है। अपने नाक के एक सुराख में डालें और दूसरा कचरा आप दूसरे सुराख में डालें और सो जाएं। जब आप सुबह उठेंगे तो इससे ये होगा कि जो रात भर में आपका नाक बंद होने का मसला भी होता है वो बिल्कुल भी बंद नहीं होगा, और आपको तकरीबन 3 दिन में ही 3 दिन अगर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपका जो फ्लू है, नज़ला ज़ुकाम है, खांसी है, इंशाअल्लाह बिल्कुल रफ़ा दफ़ा हो जाएगी और आपको किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं होगी इंशाअल्लाह। और इसके अपने जो नाक के अंदर की जो रगें हैं वो भी खुल जाएंगी और आपको बहुत सुकून मिलेगा। आपका दिमाग ऐसे हल्का हो जाएगा, फ्रेश हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं दूसरी रेमेडी की तरफ। ये भी नज़ला ज़ुकाम ही के लिए है। उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए लेमन ग्रास। इसका मुतल्लिक मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ये भी पंसार स्टोर से आपको मिल जाएगी। लेमन ग्रास लेनी है। इसके ये पत्ते होते हैं जैसे आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस किस्म के ये पत्ते होते हैं। और दूसरे नंबर पे आपने लेनी है दालचीनी, सिनामन पाउडर, ये भी आपके पास घर में ज़रूर अवेलेबल होगी। तीसरे नंबर पे आपको चाहिए शहद, और चौथे नंबर पे आपको चाहिए लीमू, लेमन। आपने एक पैन में पानी बॉयल करना है, ठीक है। हल्की आंच पे उसको बॉयल करें और उसमें आपने 2 चुटकियाँ जो लेमन ग्रास है वो डालनी है, और उसमें आपने 2 से 3 टुकड़े दालचीनी के ऐड करने हैं और उसको अच्छी तरह से बॉयल करना है ताकि अच्छे से असर उसका निकल जाए। ढक्कन को आपने बंद कर देना है। उसके बाद उतार कर उसको छान लें और उसमें आधा लीमू का आपने रस डाल देना है, और उसमें आपने चीनी ऐड नहीं करनी, उसमें शहद ऐड करना है हस्बे ज़रूरत, मिठास के लिए जितना आप कर सकें, ठीक है। तो आपने शहद ऐड करना है, ये एक कावा बन जाएगा और आपने इसको दिन में 2 बार पीना है।
2 दिन में ही आपका नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आप बिल्कुल फ्रेश हो जाएंगे। ये गर्म होता है, इसकी तासीर गर्म होती है, तो आपके अंदर जाके नसों को खोलेगा, फेफड़ों को बिल्कुल फ्रेश कर देगा और आपके अंदर से जितना भी गंद है, नज़ला ज़ुकाम है, बलगम है, उसको निकाल देगा। तो ये बहुत बेस्ट रेमेडी है। इस दौरान अगर आपको बलगम की शिकायत हो तो अपने बलगम को अंदर नहीं लेके जाना, बल्कि उससे निकालने की कोशिश करनी, थूक देना है, क्योंकि जब आप इसको पिएंगे तो आपको बलगम आएगा। ठीक है, तो इसी के रिज़ल्ट की वजह से आपका जो बलगम है वो निकलेगा और ये शो करेगा कि आपकी बलगम ख़त्म हो रही है। इसको ज़रूर इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। हमें अपने दुआओं में ज़रूर शामिल रखें। अल्लाह अज़्ज़ व जल आपका हामी और नासिर हो, आपको हर परेशानी और तकलीफ़ से दूर रखे। आमीन।